हेलो गाइस, राइसल की दुनिया में आपका स्वागत है। आज का दिन थोड़ा सा स्पेशल था। हम गए थे अपने सीनियर एहसान सर के दोस्त के घर, जो असली कश्मीरी हैं। इतना प्यारा वेलकम मिला और उनका कल्चर और उनकी मेहमान नवाजी देख के दिल खुश हो गया। कश्मीरी चाय और मिठास भरी बातें और उनका सुकून भरा घर, सब कुछ एकदम परफेक्ट। तो चलिए आज उनका घर और उनके साथ हमारे बिताए कुछ लम्हे मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा सुनो, हम लोग कहाँ जा रहे हैं? गुलमर्ग जा रहे हैं। हम तो गुलमर्ग जा रहे हैं। हम तो गुलमर्ग जा रहे हैं। इतना प्यार से देखोगे क्या? और ये क्या हो जाएगा? ऐसे मजाक होती है। हाँ, ये तो हमारे यहाँ से। कश्मीर में ज़्यादातर घर वुडन इंटीरियर्स के होते हैं, एकदम ट्रेडिशनल कश्मीरी स्टाइल में। बाहर से जैसे ही निकले वहाँ हमने अखरोट और अनार के पेड़ देखे, और वो सब देख के जो सुकून मिला, इतनी खूबसूरती, इतना प्यार और इतना अच्छे लोग जिन्होंने इतनी प्यारी मेहमान नवाजी करी। बस एक छोटी सी कश्मीर की झलक मिल गई यहाँ। तो चलिए देखिए मेरे साथ।
वाजवान खाने के बाद हमने अपने कश्मीरी स्टाइल में हाथ धोए और फिर सुबह उठ के प्यारा सा नाश्ता किया। और वो नाश्ता भी इतना हैवी था कि मैं बता नहीं सकती। मज़ा आया ओवरऑल। वीडियो बनावा एहसान सर का रह गया आपको, तभी तो फोन पकड़ाया था। I hope you like my video and stay tuned with us. Please subscribe my channel.